दोस्तों, कौवे की काँव काँव की आवाज़ सुनकर सभी परेशान हो जाते हैं और भारत में इनकी संख्या में लगातार गिरावट आ रही है। पर आज हम बात करेंगे एक ऐसे देश के बारे में जहां कौवे को पकड़ना, शिकार करना या फिर मारना एक कानूनी अपराध है, क्योंकि उस देश का राष्ट्रीय पक्षी कौवा है। दोस्तों, वह कोई और देश नहीं बल्कि हमारा पड़ोसी देश भूटान है, जिसका राष्ट्रीय पक्षी कौवा है। इसलिए वहाँ कौवे को पकड़ने, मारने और शिकार करने पर प्रतिबंध है। दोस्तों, अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।